So what's up everybody, this is Karan RG here. I hope you are doing great. So in today's video actually मेरा जो हैंडल बार एडेप्टर है, जैसे मैंने बताया था ये सेकंड वर्जन है. सो थर्ड वर्जन आ गया है. सो आई एम गोइंग टू इंस्टॉल दैट नाउ. उसमें कुछ मॉडिफिकेशंस किए थे, जैसे कि अभी हैंडल बार में वाइब्रेशंस आते थे एट हायर स्पीड्स, नॉट हायर स्पीड्स बट कभी कभी 60 को 40 को भी किक इन कर जाता था. तो अभी ये चेंज होगा, वही चेंज करवाने जाना है. सो दिस आर द न्यू प्रोडक्ट्स. अभी ये वाले इंस्टॉल करने हैं, ये वाले निकाल के. सो अभी ये जो था, तो इसमें प्रॉब्लम ये था कि ये यहाँ पे एक और लेयर था, मतलब राइज़र था पूरा. तो उसकी वजह से मैं भी अभी बात किया तो उन्होंने बताया कि मे भी इसके वजह से वाइब्रेशन आ रहे होंगे. तो अभी नया वाला जो प्रोडक्ट है वो सिंगल पीस है पूरा, तो ये खुद से अपन इंस्टॉल कर सकते हैं ऐसा है. तो आई विल जस्ट शो यू द इंस्टॉलेशन वीडियो. अभी व्हाट आई एम गोना डू इज आई एम जस्ट गोना डू इट बाय माई सेल्फ ओनली, सो यू विल गेट एन आइडिया हाउ टू इंस्टॉल दिस प्रोडक्ट. अभी पहले मोबाइल माउंट निकाला है, उसके बाद ये निकालेंगे, उसके बाद हैंडल बार, उसके बाद ये निकाल के, उसके बाद ये निकालना है. जैसे प्रोसेस से निकाल के वापस इंस्टॉल करना है. तो अभी ये वाले पार्ट हम निकाल रहे हैं, ये लास्ट का पार्ट है, मेन अडाप्टर. सो ये निकालने के बाद वो नए वाले इंस्टॉल करने हैं. इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है इंस्टॉलेशन का प्रोसेस. आपको सिर्फ पहले क्लिप ऑन रहेगा तो आपको निकालना पड़ेगा. दिस इज द प्रोडक्ट.
इंस्टॉल भी करना है। सो अभी यहाँ पे थोड़ा क्लीनिंग कर देता है, इसको इंस्टॉल कर देता है। तो अभी हैंडल बार पूरी तरह से हमने डिसमेंटल कर दिया। हैंडल बार मैंने KTM का डाला था। अभी यहाँ पे जो मैंने क्लिप ऑन निकाले थे वो तो मैंने बेच दिए। सो अभी यहाँ पे ये वाले प्रोडक्ट लगाने वाले हैं। तो अभी इंस्टॉलेशन प्रोसेस में आपको दिखा तो बहुत इजी है। यहाँ पे जो 2 बोल्ट्स थे वो लगने वाले हैं, उसके ऊपर वापस ये लगने वाला है, और यही मेन प्रोसेस है। तो मेन प्रोसेस बहुत इजी है। आप अकेले अगर घर पे 2 जन हो तो बहुत अच्छा है, और अकेले तो अकेले भी कर सकते हो। सो ये लॉकटाइट है। सो ये भी मिलता है आपको प्रोडक्ट के साथ ही। प्रोडक्ट के साथ एक एलन की आता है ये वाला, और ये प्रोडक्ट और ये लॉकटाइट। सो लॉकटाइट बेसिकली होता क्या है कि जब हम प्रोडक्ट इंस्टॉल कर रहे होते हैं तो ये जो नट्स होते हैं, तो ये नट्स को ये जो नट्स हैं इनको एक ड्रॉप लगा के आपको लगाना रहता है इसमें। तो वो क्या करता है, वो होल्ड करता है अच्छी तरह से थ्रेड्स को। तो इसकी वजह से प्रोडक्ट दिया जाता है। ये लॉकटाइट है ना, ये इस पर डालना रहता है। हार्डली 1 to 2 बूंद डाल सकते हो, इतना बस हो जाएगा। तो उसके बाद ये बरोबर अलाइनमेंट लेके कैसे आपको डालना है इंसर्ट कर दीजिए प्रोडक्ट को। तो एक बार पूरी तरह से देख लेना इंस्टॉल करते वक्त कि मार्जिन्स बरोबर रहे, तो यहाँ पे भी वही सेम लेना रहता है। इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है अभी। इसके बाद आपको वापस दूसरा वाला प्रोडक्ट लेना है, उसको भी सेम अप्लाई करना है। सो ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करना कि आप जो हेड है बाइक का वो सीधे रखना, क्योंकि एक उससे अलाइनमेंट प्रॉपर कैसा हो रहा है वो आप एक बार देख लेना, कैसे लगाना है, क्या लगाना है। तो बेसिकली यहाँ पे जितना गैप है वो यहाँ पे भी उतना ही आना चाहिए। तो अगर आपको हैंडल बार पूरा चेंज नहीं करना है, सिंगल में कन्वर्ट नहीं करना है, सो यू कैन गो विद दिस वन। ये एक हैंडल बार एडाप्टर ही है, रेजर से, एक्चुअली एडाप्टर नहीं है, रेजर से। तो ये भी ऐसा ही इंस्टॉल होता है, पर आपको सिंगल नहीं, आप अपना क्लिप ऑन हैंडल बार ही है ना, वही आप इंस्टॉल कर सकते हो। उसको सिर्फ रेस करना पड़ता है थोड़ा सा। सो जिसको रेस करना है दे कैन बाय दिस प्रोडक्ट, एंड इफ़ यू वांट टू चेंज यू कैन बाय दिस प्रोडक्ट। तो ये सिंगल हैंडल बार में होता है और ये क्लिप ऑन में होता है। ये हैंडल बार ऐसे लग गया है, पूरा इंस्टॉलेशन तो हो गया कंप्लीट। अभी सिर्फ ये इंस्टॉल करना है एंड दैट्स इट। सो अभी पूरा हैंडल एडाप्टर बैठ गया, मोबाइल एडाप्टर तो अभी लगा दिया हमने। सो दिस इज़ हाउ इट लुक्स विद द ब्रांडिंग।
टू बी ऑनेस्ट अभी मैंने चलाया है टोटल 20 किलोमीटर्स एंड मुझे हैंडल बार में कोई भी डिफरेंस नहीं लग रहा। मेरा पुराना वाला और ये दोनों सेम ही है एक्चुअली, जस्ट वो रेजर्स का उसका हो गया और 5 मिलीमीटर से हाइट कुछ तो कम हो गई है दैट्स इट, बट या आई कांट फील सिंगल डिफरेंस। पहले भी वाइब्रेशंस आते थे, अभी भी वाइब्रेशंस है इसमें, आई डोंट नो, पर या that's what my concern was before also and now also. So this was my honest review about riding about 20 kilometers till now. So yeah, if you want you can directly go and order from C2 Motors.